भाई इस वीडियो को देखो यार, आज जो आपको वीडियो दिखा रहे हैं यार, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। कभी आपने फैक्ट्री में मोटरसाइकिल को फिट करते हुए नहीं देखा होगा यार। देखो यार, कितने ही खूबसूरत तरीके से मोटरसाइकिल की फिटिंग कर रहा है यार। देखो ये बंदा बहुत ही टैलेंटेड बंदा है यार। इस बंदे को चेक करो यार। देखो एक एक बोल्ट नट को किस तरह ये खूबसूरती के साथ ये संभल कर रहा है यार। देखो यार, क्या बात है यार। देखो, बड़ी प्रैक्टिस है यार, बहुत ही टैलेंट है इस बंदे का यार। देखो यार, क्या कमाल की फिटिंग है मोटरसाइकिल की यार। देखने में यार बहुत ही मुश्किल लग रहा है, लेकिन इनके लिए बहुत ही इजी काम है, क्योंकि इनका डेली का काम है। ये बहुत ही अच्छे तरीके से डेली कर रहे हैं। देखो यार, क्या कमाल की कारीगरी है इन लोगों की। देखो यार, कितना जल्दी और बहुत ही कम वक्त में यार इसने बहुत पूरे इंजन को यार फिट